जय श्री कृष्णा, राधे राधे देवी और सज्जनों। मैं हूं पंडित गोविंद शास्त्री ज्योतिषाचार्य, जन्म कुंडली विशेषज्ञ, भोपाल मध्य प्रदेश से। और आप देख रहे हैं मेरे चैनल एस्ट्रो गोविंद शास्त्री भोपाल के लिए। चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। आज बताने जा रहा हूं कि जिन स्त्रियों के चलने में पाँव की चट चट की आवाज़ आती हो, चटकने की आवाज़ आती हो, ऐसी स्त्रियां अवगुणी होती हैं। ऐसी स्त्रियों के साथ विवाह नहीं करना चाहिए। चट चट की आवाज़ आने का मतलब है ये अवगुणी है, पिछले जन्म के पाप कर्मों के कारण ऐसी स्थिति बनती है। इसलिए ऐसी स्त्रियों से थोड़ा सा दूर से हाथ जोड़ें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। घर में सुख और शांति का वातावरण हम चाहते हैं आपके घर में बना रहे, और किसी भी प्रकार की कोई दुविधा घर में ना हो, कोई अनिष्ट ना हो, है ना। तो ऐसी स्त्रियों से मित्रता बनाना भी श्रापित है, ऐसी स्त्रियों को घर में बिठाना भी श्रापित है, और ऐसी स्त्रियों से किसी भी प्रकार के कोई संबंध बनाना भी श्रापित माना जाएगा। आप भी उसी श्राप के कारण अनेक प्रकार के दुख पाएंगे और जीवन का अंत जल्दी हो जाएगा।